What are the requirements and how we are going to do it. The required software will be discussed. Protein analysis and pre-processing step is over there. जिसके लिए हमें प्रोटीन को रिजॉल्व करना होगा या मॉडल करना होगा और फिर मॉडल करने के बाद भी प्री प्रोसेसिंग स्टेप है. PDB2GMX is a function of the MD simulation package known as GROMX. GROMX का ये function है जिससे कि आप PDBs को alter करते हैं, manipulate करते हैं मुख्तलिफ और चीज़ों में या formats में इसको transfer करते हैं PDB के format को. क्या होता है ये सारा अभी हम practical level पे देख रहे हैं. और what is MD simulation, why it is going to be needed in the computational immunology, इसका थोड़ा सा हमने preface उस paper की सूरत में देखा. Now we are going to do the MD simulations. The first step, solvation. It is the process in which we are going to put the protein into a water molecule. Even if you can put the proteins or any other molecules in other solvents like petrol or any other kind of a solvent. Adding ions, these ions are going to be added to neutralize the charges of the proteins. Ab proteins ke upar mukhtalif charges, mukhtalif residues. Overall system ka charge produce karenge ya positive mein ya negative. Then we must add sodium ions or chloride ions in the system to neutralize the thing. Energy minimization, in this step actually the solvated molecule and the solvent molecules ions are going to be minimized according to the situation. क्यों? क्योंकि अब आइंस तो जहाँ डले हैं वहाँ तो नहीं होने चाहिए, कहीं ऐसी जगह पे होने चाहिए जहाँ पे चार्ज बाकी न्यूट्रलाइज करने की रिक्वायरमेंट. फिर इक्विलिब्रेशन के दो स्टेप्स हैं जिसमें कि NBT NPT हैं. वी विल लुक इनटू द NBT एंड NPT इन सैम्पलिंग एंड दिस इज बेसिकली नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर. नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, प्रेशर एंड टेम्परेचर, दीज आर केप्ट कॉन्स्टेंट ड्यूरिंग दीज इक्विलिब्रेशन स्टेप्स. लास्ट प्रोडक्शन MD. This production MD is basically the step of the molecular dynamic simulations and we are dealing with the trajectories and different Brownian movements of the atoms and molecules in the system jo bhi hum simulate karna chahte hain. GROMX is also a Linux based system, but GROMX can be used on the laptops and can easily calculate all of these simulations and trajectories on the laptop. Even if you left open the laptop for one night, then you can even get the results on the another day. And in this capacity we are very much interested in GROMX because of this citations as well, because it is giving nice results. They are not producing any kind of mistakes or errors, so GROMX is a good thing to be used in the MD simulation. आपके पास स्मॉल मॉलिक्यूल्स हैं, आपके पास ड्रग्स हैं, आपके पास प्रोटीन्स हैं, आपके पास वैक्सीन्स हैं, आपके पास इवन लिपिड्स हैं, आपके पास इवन कोलेस्ट्रॉल है. एवरीथिंग कैन बी सिमुलेटेड. तो GROMX इज दिस. GROMX इज अ वर्सटाइल पैकेज डिजाइन फॉर बायोकेमिकल मॉलिक्यूल्स लाइक प्रोटीन्स, लिपिड्स एंड न्यूक्लिक एसिड्स. GROMX इज बेसिकली अ टर्मिनल बेस्ड सिस्टम. यू कैन ओपन द टर्मिनल, गिव द कमांड्स एंड द सिमुलेशन कैन बी रन. बट for the visualization purposes we are going to use the VMDs. VMD is basically a visual molecular dynamics and molecular visualization program for displaying, animating and analyzing large biomolecular systems. Let's see the link for VMD. This is the link for VMD. The other programs which can be used for the visualizations are Chimera, Pymol, but VMD is very good in doing the visualizations of large trajectories and MD simulations. This is the slide in which we are going to take a PDB, a protein, which is egg white lysozyme, and PDB code is 1AKI. And Pymol session is present in these folders. So we will take this PDB and then we will delete the HOH or water molecules among the PDB जो कि फाइल में पड़े हैं. और ये वाटर मॉलिक्यूल्स रिप्रेजेंट करते हैं क्रिस्टलाइज मॉलिक्यूल्स को जो कि वाटर उन प्रोटीन्स के साथ, उस प्रोटीन के साथ हमने कैप्चर कर लिया. फिर ये कमांड देंगे तो हमारे पास ये क्लियर होना शुरू हो जाएंगे. इसमें कमांड में ये बैश बेस्ड कमांड है, मीन्स के लिनक्स में ये दे दी जाती है. GREP मीन्स के ये HOH जो है उसमें से आपके पास डिलीट हो जाए और आपके पास वो सारी एक नई PDB की फाइल बन जाए आफ्टर डिलीटिंग ऑल ऑफ दीज थिंग्स. ठीक है, मैं वही काम करने जा रहा हूँ जो अभी स्लाइड पे आते हैं. 1AKI को सर्च किया, एंड देन आफ्टर सर्चिंग आई एम गोइंग टू सी द टाइटल ऑफ द पेपर विच इज़ बेसिकली लाइसोजाइम.
and it is resolved in 1.5 angstrom resolution. After this, I am looking for the sequences of the protein and its family. I am taking the UniProt ID from the page of the PDB, and then I am searching for that UniProt ID over the uniprot.org. So it will take some time to open the respective PDB ID. You can see the PDB ID on the top of the page. I am looking forward for the structures. These are some of the structures which can be used, and one AKI, which is this one, is under study. After that, this is the overall structure of the lysozyme, which is submitted in PDB as one AKI. So I am now good to take all of these molecules. Here I am showing the water molecules which are being present in the PDB structure. These small circles are water molecules, and we are interested in removing all of these water molecules by using the GREP command. If you have a protein molecule in which no water molecules are present, or even if the structure is modeled by using the modeler or ITASA, then you can use the structure as it is without deleting any kind of a thing. So after downloading it from the this link, I am going to use it in my MD simulation. So it will be placed in some kind of a folder. This is the file, and I am going to make a new folder. This is the folder named by workshop, and in it I am going to put it down. I am going to open it in the text or notepad or notepad++, and I am going to look on the atoms of the proteins. These are the atoms. This is named by specifically, each line is named by the atom, and this atom represents the atom of the residue. And what is the number of the residue? What is the number of the atom? All of these columns contain all of these information. After it, these are the X, Y, and Z axis. X, Y, Z axis is proposing that what is the conformation or what is the position of the atom in space. If we look into the pi mole, jis tarah ka wo nazar aa raha tha, to wo isi wajah se nazar aa raha tha, kyunki ye wale jo X, Y, Z axis hai, in three dimension space, us atom ki position ko mention kar rahe. हर एक की मेंशन हुई भी है तो जाके हमारे पास प्रोटीन हमें एक नज़र आ रहा है पास. तो ये पीडीबी की फाइल होती है जो कि प्रोटीन स्ट्रक्चर की होती है. सो दिस इज एटम एंड देयर आर लॉट ऑफ एटम्स फॉर ईच रेजिड्यू. हियर यू कैन सी अ डिफरेंट थिंग व्हिच आई हैव टू रिमूव आल्सो, व्हिच इज द हेट एटम, हेट्रो एटम्स. हेट्रो एटम मीन दिस इज द एब्रिविएशन हेट एटम. This is proposing that some other atoms are also present in the PDB structure. Either ye ions ho sakte hain, water molecules ho sakte hain, ligand ho sakta hai, koi protein ka aur koi lipid ho sakta hai, koi bhi cheez ho sakti hai. If you can see that these are the HOH, and all of these molecules are HOH. We can remove even by deleting all of these lines from the PDB, or we can use the GREP command. So this is the step of pre-processing. You can see over, this is the folder in which I am going to work on the PDB of 1AKI. I am in the same folder. So I am going to give the command of GREP-V HOH 1AKI.PDB. If it is present in the folder, then we can give the command. If we do not in the folder where the files are present, then we cannot give the command because it returns an error. कि ये फाइल तो है ही नहीं मेरे पास, तो आपको फोल्डर के अंदर सीडी करके जाना पड़ेगा. सो दिस थिंग इज बेसिकली जनरेटिंग अ न्यू फाइल. यू नाउ यू कैन सी हियर अ प्रीवियस प्रोटीन एंड अ न्यू प्रोटीन. द सेकंड स्टेप इन विच वी आर गोइंग टू गिव द स्ट्रक्चर एंड यूज आर गोइंग टू यूज द पीडीबी टू जीएमएक्स फंक्शन ऑफ द ग्रोमैक्स फॉर द जनरेशन ऑफ व्हाट थिंग्स, थ्री थिंग्स.
a topology file, a position restraint file, and post-process structure file. These are three structures which are going to be produced, containing all the information necessary to define the molecule within a simulation. And these definitions are about the atom types, charges, bonds, angles, diagonals. Do you know about the diagonals? Do you know about the angles? So this is the command gmx pdb to gmx. ये आपको याद होगा clean.pdb हमने एक फॉर्म अप की थी. तो हमारे पास यहाँ मेन दो चीज़ें, जब भी gmx रन होता है, gromx रन होता है, तो वी आर गोइंग टू गिव द gmx फॉर कॉलिंग द सॉफ्टवेयर. pdb to gmx इट इज़ अ स्पेशल फंक्शन ऑफ द gromx कि वो किसी स्ट्रक्चर को किस तरह फॉर्म अप करता है. देन यू आर गोइंग टू गिव दिस काइंड ऑफ अ कमांड gmx pdb to gmx एंड this one, you are getting a response from the gromx on the terminal in this format. What type of force field you are going to use for this system? Among these are embers, charm, gromos, and opls. These are different variants of the force field. Here you can see the first time gromx kya kya cheezein de raha hai. ग्रोमैक्स की कमांड लिखी तो उसने कहा हंसते हुए ग्रोमैक्स gmx pdb to gmx एंड ऑल ऑफ दीज आर द राइटर्स एंड यू कैन सी द ओवरऑल कमांड एग्जीक्यूटेबल कहाँ पे पड़ा है. ठीक है, दिस इज द पाथ फॉर द एग्जीक्यूटेबल्स. जिस तरह आप सी में और डी में रखते हैं चीज़ें, वो दिखा रहा है कि यहाँ से कमांड चल रही है. नाउ द सिलेक्शन ऑफ द फोर्स फील्ड इज रिक्वायर्ड बाय द यूज़र. So we are going to take one of the force field. Here I am giving the 15 number force field for the generation of the bro file. And after giving the 15, it is saying that the force field in directory OPLS. ये force field की ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन ये है कि ये force field use हुई है for the amino acid की conversion के लिए या उसकी exactly ये path. और क्या क्या यहाँ पे आप देख रहे हैं, रीडिंग, वार्निंग, रीड, एनालाइजिंग, स्प्लिटिंग, देयर आर वन चेन्स, इट्स ओके, 129 रेजिड्यूज थे उसके अंदर. ऑल ऑक्युपाइज आर वन, ओपनिंग फोर्स फील्ड एट एटम टाइप फ्लां, रीडिंग रेजिड्यू डेटाबेस, ओपीएलएस ए का रेजिड्यू का किया, फोर्स फील्ड की फाइल ओपन की. सो आफ्टर डूइंग लॉट ऑफ थिंग्स, टोटल चार्ज, यू कैन सी द टोटल चार्ज ऑन द. This is very important information which should be saved prior to doing any kind of a thing, क्योंकि आगे जाके ionization करनी है. This is very important. If you are doing the research on the gromx, then this quotation should be come after giving each kind of a command line or command for the gromx. There is no kill like overkill, right? So we have generated successfully all of these things after seeing this quotation. If this quotation is not coming, then there is some kind of a problem in your command, in your files. Any kind of a thing, or jab bhi problem ho, just come to me. Now the difference between these two formats are PDB and GRO. Let's see the difference. इसमें आप ये चीज देखिएगा कि यहाँ पे एटम एटम है, हेट एटम नहीं होंगे. फिर अब इसी को हमने प्रोसेस में चेंज किया है, क्योंकि हम इसमें ये कह रहे हैं कि क्लीन की फाइल ले लो और उसको प्रोसेस डॉट ग्रो में चेंज कर दो. अब ग्रो का फॉर्मेट देख लेते हैं जाकर, द सिंपलेस्ट फॉर्मेट. और यहाँ कितने आप रेजिड्यूज़ हैं, अगर मैं ये चेक करना चाहूँ तो नंबर ऑफ रेजिड्यूज़ इन दिस प्रोटीन इज़ 129. और कौन सा 129 पोजिशन में कौन सा रेजिड्यू है, और उसके बाद उसका कौन कौन सा एटम्स उनके अंदर प्रेजेंट है. तो 129 कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये एंड यहाँ पे हो रहा है. ऑल ऑफ दीज एटम्स आर ऑफ ल्यूजीन. इन एटम्स के रेडियस, इन एटम्स का चार्ज, इन एटम का एंगल एक दूसरे से, इन एटम का डायहेड्रल एंगल, सारी चीज़ें वो टोपोलॉजी फाइल और रेस्टोरेंट फाइल में मौजूद होती हैं. ग्रो फाइल is just mentioning the positions in x, y, z axis, whereas their atom and their composition जो कि हम अभी force field के नाम से पहचान रहे हैं, वो सारी दूसरी file में present है. Now let's see topol.top. This is topol.top. Let's open it.
ये वो फाइल उसने जनरेट करके दी है। उसने कहा कि ये सारी फोर्स फील्ड की फाइल जो है वो OPLS से जनरेट हुई। फिर उसने ये सारी इंफॉर्मेशन हमें लाइजीन ल्यूजीन और ये सारी दे दी। लेटर ऑन लास्ट में पहुंच के tabol.top के उसने क्या क्या दिया, उसने कहा कि positive.itp की फ़ाइल इसके अंदर भी इंक्लूड कर दो, और आपके पास यहाँ पे क्या क्या चीज़ें इंक्लूड कर दो, प्रोटीन चेन एक इंक्लूड कर दो, क्योंकि ये लास्ट स्टेप तक tabol.top को यूज़ करता रहेगा फॉर द इंफॉर्म ऑल द इंफॉर्मेशन ऑफ द सिस्टम कि मेरी फाइल्स कहाँ कहाँ क्या क्या पड़ी। तो ये सारे यूँ समझने के एक टेबल ऑफ कॉन्टेंट्स है फॉर डूइंग दी सिमुलेशंस। हम आगे चलते हैं और इधर अब एक बॉक्स को ग्रो कर रहे हैं, सॉल्वेशन करना चाह रहे हैं। वी वांट कि हमारे पास एक ऐसा कंटेनर हो जिसमें ये प्रोटीन बिल्कुल सेंटर में बड़ी हुई हो, साइड पे थोड़े थोड़े वाटर मॉलिक्यूल्स हों ताकि हम इसको सिमुलेट कर सकें। अब यहाँ पे दो कमांड्स हैं हमारे पास, डिफाइन द बॉक्स डायमेंशन यूजिंग द एडिट कॉन्फ मॉड्यूल। अभी GMX के बाद हमने पिछली वाली कमांड में देखा था PDB2GMX, यहाँ पे हम देख रहे हैं एडिट कॉन्फ और सॉल्वेट, ये दो तीन फंक्शंस मॉड्यूल्स हैं इसके। ये मॉड्यूल स्पेसिफिकली ये करते हैं कि जो आप इनपुट फाइल दे रहे होते हैं इस खास एक मॉड्यूल को यूज़ करते हुए उसको सॉल्व डॉट ग्रो बना देते हैं। अगर इसको ओपन करके देखें तो आपको एक क्यूबिक बॉक्स नज़र आएगा, उसके अंदर छोटे छोटे एटम्स नज़र आएंगे और बीच में बिल्कुल पड़ा हुआ प्रोटीन नज़र आएगा। तो ये क्यूबिक बॉक्स हम जनरेट कर लेते हैं। अच्छा, ये सीधा tabol.top, ये थोड़ा सा अभी एडवांस लेवल है क्योंकि हम फाइल्स के अंदर जाके भी उनको देख रहे होते हैं कि सॉल्वेशन कहाँ है। वैसे मैं आपको ये दिखाता हूँ कि इस कमांड के बाद आपकी tabol.top जो है वो इस तरह की फॉर्म अप हो जाएगी। tabol.top हर कमांड के साथ अपडेट हो रही होती है किसी ना किसी वे में। तो अगर हम इसमें चल के देखें तो ये लास्ट में ज़रूर, इस tabol.top के लास्ट में ही ज़्यादातर आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। ये देखें सॉल्वेंट्स जो हैं वो आपके 10,636 सॉल्वेंट्स ऐड कर दिए गए एडिंग आइंस। नाउ दिस इज़ दी स्लाइड जिसमें कि हमारे पास चार्ज जो है वो प्लस हुआ हुआ था और आपके पास यहाँ पे प्लस 8 जो है उसका चार्ज था। We will assemble these systems as atomic level input TPR file using ROM क्या है, combining topology and coordinates files. We will need an additional input file जिसमें कि आपके पास in ions.tpr की information या MDB की information हो।
आपको याद होगा कि हमने इसका चार्ज देखा था ना वीडियो के अंदर, तो वो 8 आ रहा था, अब वो 8 प्लस था। ओके, यहाँ पे क्लोरीन जो है वो नेगेटिव चार्ज के साथ होता है, तो हमने क्लोरीन 8, तो क्लोरीन जो है वो आपको 8, क्योंकि क्लोरीन नेगेटिव चार्ज के साथ है, वो सिस्टम पॉजिटिव था तो क्लोरीन ऐड कर देने होते हैं। आइसोटोनिसिटी अगर जाके देखें ना आपको, तो उसको अंदाज़ा हो जाता है कि क्लोरीन क्यों ऐड कर रहे हैं या कोई और चीज़ क्यों। एनर्जी मिनिमाइजेशन, अब ये एक स्टेप था आयनाइजेशन का, फिर एनर्जी मिनिमाइजेशन का स्टेप आ गया। हमारे पास यहाँ पे क्या है, सॉल्वेटेड इलेक्ट्रो न्यूट्रल सिस्टम इज़ नाउ असेंबल्ड, अनटिल नाउ मस्ट इंश्योर दैट द सिस्टम हैज़ नो स्टेरिक क्लैशेज और इन अप्रोप्रिएट ज्योमेट्री। नाउ वी आर डूइंग दिस स्टेप फॉर दीज टू कॉजेज, रेडी टू इन्वोक MD रन टू कैरी आउट द EM। अब ये सारा सिस्टम जो है MD रन का है, ये प्रोसेस शुरू होगा, लेकिन क्योंकि ये सारा प्रोसेस बिल्डअप हमने किया है EMTPR और ये सारी MDP फाइल्स देखे कि ये मिनिमाइजेशन का स्टेप है, तो थोड़ी देर के लिए हो, ये थोड़ी देर के लिए हो, तो ये दो कमांड्स आप प्रोड्यूस करेंगे, तो वी विल गेट द फॉलोइंग फाइल्स EM.log, EM.edr, DRR एंड grow। एनर्जी मिनिमाइज हो गया, एवरीथिंग इज़ नाउ गुड, सो नाउ वी आर गोइंग टू इक्विलिब्रेट NVT बेस्ड इक्विलिब्रेशन, इन विच वी आर गोइंग टू इक्विलिब्रेट द सॉल्वेंट एंड आयंस अराउंड द प्रोटीन ब्रॉट टू द स्पेसिफिक टेम्परेचर वी विश टू सिमुलेट, लाइक 310 केल्विन भी रखते हैं लोग और 300 केल्विन भी रखते हैं, क्योंकि ये बॉडी टेम्परेचर
टेम्परेचर का मतलब ये है, NVT का मतलब ये है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड वॉल्यूम एंड टेम्परेचर, ये कांस्टेंट होने चाहिए। तो कांस्टेंट नंबर ऑफ पार्टिकल्स, ये NVT एग्जांपल जो लिखा हुआ है, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर, इस पे कांस्टेंट रख के फिर ट्रेजेक्ट्री रन करो जरा कि प्रोटीन किस तरह मूव करती है।
Equilibration of pressure is conducted under an NPT ensemble और pressure की equilibration का मतलब ये है कि now we are going to keep constant the pressure. I am not going into the detail of the commands because same command was given for the energy minimization except कि यहाँ पे MDP EM के साथ था, फिर NVT आया, NPT आ गया, ये command same चलती रहेंगी. फिर उसके बाद ये दो कमांड्स हैं, ये XVG जब भी आ जाए तो इसका मतलब वही फाइल आई है प्रेशर की भी, और एक कॉलम टाइम का होगा और एक डेंसिटी का होगा, इस तरह दो फाइल्स आएंगी. स्टेप 7 जो है प्रोडक्शन एमडी का है, और इसमें हमारे पास दो इक्विलिब्रेशन फेजेस जो हैं वो पहले से ही कंप्लीट हो चुके होते हैं. सिस्टम जो है इक्विलिब्रेट हो चुका है होता है एक खास टेम्परेचर और प्रेशर पे. तो हमारी अब बारी आती है एमडी रन की. इस एमडी रन को हम 1 नैनोसेकंड के लिए रन करेंगे, और इसमें अगर आप कुछ देखना चाहते हैं या चेंजेस करना चाहते हैं तो md.mdppm आप ये देख सकते हैं. दो कमांड्स हैं जो कि इसके बाद दी हुई हैं, और एनालिसिस के लिए आपके पास ये ब्लू कलर्स में दो कमांड्स दी हुई हैं, जिसमें हम जो है उसकी बैकबोन की RMSD चेक करेंगे. तो आइए देखते हैं किस तरह इसको रन करते हैं.